और अब आज जहर के उस घूंट की जो दवाइयों के जरिए मासूमों को परोसी गई है। राजस्थान से लेकर मध्य प्रदेश तक ऐसे कई मामले आए जिससे बच्चों की मौत हुई है और अब इस मामले में केंद्र सरकार भी एक्शन में। रिपोर्ट दिखाते हैं। पहले दवा में जहर मिलाया, फिर एक के बाद एक बच्चों की मौत हुई और अब राजस्थान से मध्य प्रदेश तक प्रशासन की कार्रवाई जारी है। कमलेश का परिवार बैतूल जिले के आमला ब्लॉक में रहता है। बीती 24 अगस्त को बच्चे की तबीयत खराब थी तो कमलेश अपने 4 साल के बेटे कबीर को लेकर डॉक्टर प्रवीण सोनी के पास पहुंचे। डॉक्टर सोनी ने बच्चे को देखा और पर्चे में कुछ दवाई लिख दी, साथ ही वही जानलेवा कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप भी लिख दिया। कमलेश ने दवा खरीदी और बच्चे को पिलाई, लेकिन आराम नहीं हुआ। कमलेश दोबारा डॉक्टर के पास पहुंचे तो उसे ये कहकर टरका दिया गया कि किसी दूसरे डॉक्टर को दिखाएं। ट्रीटमेंट के बाद उनने कोल्ड ड्रिंक सिरप दिया और वो सिरप पिलाने के बाद बच्चे की तबीयत ज़्यादा बिगड़ने लगी, इसलिए मैंने दोबारा ले गया वहाँ। दोबारा ले जाने के बाद उनने रिपोर्ट चेक की, ट्रीटमेंट किया तो वह तो ट्रीटमेंट के बाद उनने बताया कि वह तो किडनी खराब होने की संभावना है। तो उनने बोला कि वह तो नागपुर में जाके बाद नाइट बार ट्रीटमेंट चला। उनने बोला कि वह घर ले जाओ, कोई संभावना नहीं है, किडनी बहुत ज़्यादा खराब हो चुकी है। तो मैंने वहाँ से वो भोपाल ले गया। भोपाल में बच्चे ने तो दम तो खत्म हो गया बच्चा। बच्चे की तबीयत ठीक नहीं हुई तो कमलेश ने उसे दूसरे डॉक्टर को दिखाया। जांच हुई तो मालूम चला कि बच्चे की किडनी में खराबी है। आनन फानन में बच्चे को नागपुर में भर्ती कराया गया, लेकिन अस्पताल ने 24 घंटे में ही हाथ खड़े कर दिए। कमलेश ने हार नहीं मानी, बच्चे को भोपाल लाए और इलाज कराया। 15 दिनों तक मौत से लड़ने के बाद 8 सितंबर को बच्चे ने हार मान ली। बैतूल में जहरीली सिरप का शिकार केवल कबीर ही नहीं, एक और बच्चा है जिसकी जिंदगी जहरीली सिरप ने छीन ली। आमला ब्लॉक के बीएमओ डॉक्टर अशोक नरवरे ने बड़ा खुलासा किया है। इनका दावा है कि एक और बच्चे की मौत जहरीले सिरप की वजह से हुई है। दोनों बच्चों का इलाज डॉक्टर प्रवीण सोनी ने किया था। परिजनों ने बताया कि डॉक्टर सोनी को पहले दिखाया था, उसके पश्चात बच्चे की किडनी खराब हुई। जब बच्चा थोड़ा सा उसका पेट फूलने लग गया और अन्य परेशानी होने लगी तो उन्होंने दूसरे डॉक्टर्स को दिखाया था। दोनों बच्चों को बैतूल में दिखाया गया था, जहाँ पर कि उनको एक्यूट रीनल फेलियर डायग्नोज हुआ था। उसके बाद दोनों बच्चों को भोपाल रेफर किया गया, लेकिन दोनों बच्चे नहीं बच पाए और दोनों की मृत्यु हो गई। अब छिंदवाड़ा में कफ सिरप पीने से मौत पर एक्शन लिया जा रहा है। प्रतिबंधित कफ सिरप को जब्त किया जा रहा है। स्टॉकिस्ट, ड्रग डीलर, मेडिकल स्टोर प्रशासन की रडार पर है। करीब 300 बोतल कफ सिरप रिकवर की जाएंगी। छिंदवाड़ा में किडनी फेल होने से हुई मौतों के बाद अब ड्रग डिपार्टमेंट भी एक्शन में है, क्योंकि ये जो सिरप है, कोल्ड ड्रिंक सिरप जहां जहां डिस्ट्रीब्यूट हुई है उन सब जगह पर देखिए फूड डिपार्टमेंट की टीम, ड्रग डिपार्टमेंट की जो टीम है वो इन दवाओं को रिकवर कर रही है। आप ये तस्वीरें देखिए, ये जो आप तस्वीरें देख रहे हैं यहाँ पर फूड डिपार्टमेंट की जो टीम है वो उसी सिरप को जिसको प्रतिबंधित किया है, एक मैं सैंपल भी दिखा देता हूँ, ये सिरप है जो कोल्ड ड्रिंक सिरप, इसी को यहाँ पर देखिए जब्त करने की कार्रवाई की जा रही है। वहीं मध्य प्रदेश में बढ़ते मौतों के आंकड़ों के बीच मोहन सरकार ने बड़ा ऐलान किया है। मृतकों के परिजनों को सरकार 4-4 लाख की मदद देगी, साथ ही इलाज का खर्चा भी सरकार उठाएगी। इस बीच गिरफ्तारी से पहले डॉक्टर प्रवीण सोनी से हमारे संवाददाता ने बात की तो उसने क्या कहा, आपको सुनाते हैं। मेरे द्वारा लिखी गई, अब जब है तो है, उसमें कोई बात ही नहीं है। और आपकी क्लिनिक के बगल में ही आपका मेडिकल स्टोर है जिसकी प्रोप्राइटर आपकी पत्नी है, वहीं से सबसे ज्यादा बिकी है? सामने से भी बिकी है। 3 मेडिकल स्टोर हैं, इसको मिला के 2 मेडिकल स्टोर हैं। हम लोग किसी को कभी कुछ नहीं बोलते कि कहाँ से लाएगा कहाँ से नहीं लाएगा, ठीक है। लेकिन आपका एक भतीजा है राजेश सोनी जो इस दवा का डिस्ट्रीब्यूटर है। वो तो अलग व्यक्ति है, मैं कैसे बोल दूंगा मेरा भतीजा है। आपका सगा भतीजा है हमारे पास? भतीजा नहीं है, लेकिन आपका रिलेटिव रिश्तेदार है। रिश्तेदार है। बहरहाल छिंदवाड़ा और बैतूल दोनों जिलों में 16 मासूमों की मौत जहरीली कफ सिरप की वजह से हो चुकी है। रिपब्लिक भारत लगातार इस मामले को प्रमुखता से दिखा रहा है। हमारी इस मुहिम का असर भी देखने को मिला है। परासिया ब्लॉक के डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार कर लिया गया है। साथ ही श्रीसन फार्मा कंपनी के संचालक के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है। इन पर गैर आयतन हत्या और मिलावटी दवा की धारा में केस दर्ज किया गया है। साथ ही प्रदेश में कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप की बिक्री तत्काल प्रभाव से रोक दी गई है। सीएम मोहन यादव और स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ला ने दोषियों पर सख्त एक्शन की बात कही है। साथ ही पीड़ितों को हर संभव मदद का भरोसा दिया है। मध्य प्रदेश और राजस्थान में जानलेवा सिरप
एक एक करके बच्चों की जान ले रही है। सरकार एडवाइजरी जारी करके बस फॉर्मेलिटी पूरी कर रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय कंपनियों पर बजाय किसी ठोस एक्शन के मुहावरे वाले अंदाज में कह रहा है कि आप अपनी सुरक्षा खुद करें, क्योंकि हमारी दवाएं आपका और आपके बच्चों का ख्याल बाद में रखेंगी, पहले आप अपनी आंखें खोल लें। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत। और अब आज जहर के उस घूंट की जो दवाइयों के जरिए मासूमों को परोसी गई है। राजस्थान से लेकर मध्य प्रदेश तक ऐसे कई मामले आए जिससे बच्चों की मौत हुई है और अब इस मामले में केंद्र सरकार भी एक्शन में। रिपोर्ट दिखाते हैं। पहले दवा में जहर मिलाया, फिर एक के बाद एक बच्चों की मौत हुई और अब राजस्थान से मध्य प्रदेश तक प्रशासन की कार्रवाई जारी है। कमलेश का परिवार बैतूल जिले के आमला ब्लॉक में रहता है। बीती 24 अगस्त को बच्चे की तबीयत खराब थी तो कमलेश अपने 4 साल के बेटे कबीर को लेकर डॉक्टर प्रवीण सोनी के पास पहुंचे। डॉक्टर सोनी ने बच्चे को देखा और पर्चे में कुछ दवाई लिख दी, साथ ही वही जानलेवा कोल्ड्रिफ्ट कफ सिरप भी लिख दिया। कमलेश ने दवा खरीदी और बच्चे को पिलाई, लेकिन आराम नहीं हुआ। कमलेश दोबारा डॉक्टर के पास पहुंचे तो उसे ये कहकर टरका दिया गया कि किसी दूसरे डॉक्टर को दिखाएं। ट्रीटमेंट के बाद उनने कोल्ड ड्रिंक सिरप दिया और वो सिरप पिलाने के बाद बच्चे की तबीयत ज़्यादा बिगड़ने लगी, इसलिए मैंने दोबारा ले गया वहाँ। दोबारा ले जाने के बाद उनने रिपोर्ट चेक की, ट्रीटमेंट किया तो वह तो ट्रीटमेंट के बाद उनने बताया कि वह तो किडनी खराब होने की संभावना है। तो उनने बोला कि वह तो नागपुर में जाके वह तो नाइट बार ट्रीटमेंट चला। उनने बोला कि वह घर ले जाओ, कोई संभावना नहीं है, किडनी बहुत ज़्यादा खराब हो चुकी है। तो मैंने वहाँ से वो भोपाल ले गया। भोपाल में बच्चे ने तो दम तो खत्म हो गया बच्चा। बच्चे की तबीयत ठीक नहीं हुई तो कमलेश ने उसे दूसरे डॉक्टर को दिखाया। जांच हुई तो मालूम चला कि बच्चे की किडनी में खराबी है। आनन फानन में बच्चे को नागपुर में भर्ती कराया गया, लेकिन अस्पताल ने 24 घंटे में ही हाथ खड़े कर दिए। कमलेश ने हार नहीं मानी, बच्चे को भोपाल लाए और इलाज कराया। 15 दिनों तक मौत से लड़ने के बाद 8 सितंबर को बच्चे ने हार मान ली। बैतूल में जहरीली सिरप का शिकार केवल कबीर ही नहीं, एक और बच्चा है जिसकी जिंदगी जहरीली सिरप ने छीन ली। आमला ब्लॉक के बीएमओ डॉक्टर अशोक नरवरे ने बड़ा खुलासा किया है। इनका दावा है कि एक और बच्चे की मौत जहरीले सिरप की वजह से हुई है। दोनों बच्चों का इलाज डॉक्टर प्रवीण सोनी ने किया था। परिजनों ने बताया कि डॉक्टर सोनी को पहले दिखाया था, उसके पश्चात बच्चे की किडनी खराब हुई। जब बच्चा थोड़ा सा उसका पेट फूलने लग गया और अन्य परेशानी होने लगी तो उन्होंने दूसरे डॉक्टर्स को दिखाया था। दोनों बच्चों को बैतूल में दिखाया गया था, जहाँ पर कि उनको एक्यूट रीनल फेलियर डायग्नोज हुआ था। उसके बाद दोनों बच्चों को भोपाल रेफर किया गया, लेकिन दोनों बच्चे नहीं बच पाए और दोनों की मृत्यु हो गई। अब छिंदवाड़ा में कफ सिरप पीने से मौत पर एक्शन लिया जा रहा है। प्रतिबंधित कफ सिरप को जब्त किया जा रहा है। स्टॉकिस्ट, ड्रग डीलर, मेडिकल स्टोर प्रशासन की रडार पर है। करीब 300 बोतल कफ सिरप रिकवर की जाएंगी। छिंदवाड़ा में किडनी फेल होने से हुई मौतों के बाद अब ड्रग डिपार्टमेंट भी एक्शन में है, क्योंकि ये जो सिरप है, कोल्ड ड्रिप सिरप जहां जहां डिस्ट्रीब्यूट हुई है उन सब जगह पर देखिए फूड डिपार्टमेंट की टीम, ड्रग डिपार्टमेंट की जो टीम है वो इन दवाओं को रिकवर कर रही है। आप ये तस्वीरें देखिए, ये जो आप तस्वीरें देख रहे हैं यहाँ पर फूड डिपार्टमेंट की जो टीम है वो उसी सिरप को जिसको प्रतिबंधित किया है, एक मैं सैंपल भी दिखा देता हूँ, ये सिरप है जो कोल्ड ड्रिप सिरप, इसी को यहाँ पर देखिए जब्त करने की कार्रवाई की जा रही है। वहीं मध्य प्रदेश में बढ़ते मौतों के आंकड़ों के बीच मोहन सरकार ने बड़ा ऐलान किया है। मृतकों के परिजनों को सरकार 4-4 लाख की मदद देगी, साथ ही इलाज का खर्चा भी सरकार उठाएगी। इस बीच गिरफ्तारी से पहले डॉक्टर प्रवीण सोनी से हमारे संवाददाता ने बात की तो उसने क्या कहा, आपको सुनाते हैं। मेरे द्वारा लिखी गई, अब जब है तो है, उसमें कोई बात ही नहीं है। और आपकी क्लिनिक के बगल में ही आपका मेडिकल स्टोर है जिसकी प्रोपराइटर आपकी पत्नी है, वहीं से सबसे ज्यादा बिकी है? सामने से भी बिकी है। 3 मेडिकल स्टोर हैं, इसको मिला के 2 मेडिकल स्टोर हैं। हम लोग किसी को कभी कुछ नहीं बोलते कि कहाँ से लाएगा कहाँ से नहीं लाएगा, ठीक है। लेकिन आपका एक भतीजा है राजेश सोनी जो इस दवा का डिस्ट्रीब्यूटर है। वो तो अलग व्यक्ति है, मैं कैसे बोल दूंगा मेरा भतीजा है। आपका सगा भतीजा है हमारे पास? भतीजा नहीं है, लेकिन आपका रिलेटिव रिश्तेदार है। रिश्तेदार है। बहरहाल छिंदवाड़ा और बैतूल दोनों जिलों में 16 मासूमों की मौत जहरीली कफ सिरप की वजह से हो चुकी है। रिपब्लिक भारत लगातार इस मामले को प्रमुखता से दिखा रहा है। हमारी इस मुहिम का असर भी देखने को मिला है।
परासिया ब्लॉक के डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार कर लिया गया है। साथ ही श्रीसन फार्मा कंपनी के संचालक के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है। इन पर गैर आयतन हत्या और मिलावटी दवा की धारा में केस दर्ज किया गया है। साथ ही प्रदेश में कोल्ड ड्रिप कफ सिरप की बिक्री तत्काल प्रभाव से रोक दी गई है। सीएम मोहन यादव और स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ला ने दोषियों पर सख्त एक्शन की बात कही है। साथ ही पीड़ितों को हर संभव मदद का भरोसा दिया है। मध्य प्रदेश और राजस्थान में जानलेवा सिरप एक एक करके बच्चों की जान ले रही है। सरकार एडवाइजरी जारी करके बस फॉर्मेलिटी पूरी कर रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय कंपनियों पर बजाय किसी ठोस एक्शन के मुहावरे वाले अंदाज में कह रहा है कि आप अपनी सुरक्षा खुद करें, क्योंकि हमारी दवाएं आपका और आपके बच्चों का ख्याल बाद में रखेंगी, पहले आप अपनी आंखें खोल लें। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत।